Good evening, everyone. Good to see you all after a long, long time. I hope you are doing well. I was busy with some other assignments, so I could not, connect with you as much as I would have liked. But now those things are finished. And I'm definitely going to spend a lot of time with you in the month of May. Okay. And yes, if you're saying welcome back, I understand that it was really a long gap. Bahut dino se we didn't have an interaction. So, theek hai, in the meanwhile, you have been through lots of sessions of quantitative aptitude with Omkar sir. So I hope that has been helping you. And there have been many tests which have been conducted. So I hope you have been doing well there. So us pe bhi main thoda sa kaam kar raha hun, kyunki abhi you are taking the test, okay, lekin aapko solutions nahi mil raha hai. So jo tests ho gaye hain, for that what I'm planning is ki we will have maybe some doubt clearing sessions. So koi bhi doubt hoga that can be taken care of jo test ke questions aaye the. Another thing that I'm planning going forward is khas karke jo quant and reasoning ke tests hain, theek hai, to quant and reasoning ke jo tests hain usme I will try to give you the solution and explanation along with the answer key, theek hai. It's not that, of course you can figure out many things, okay. The last I remember, many of you were doing really, really well. ठीक है? कुछ बहुत ही prompt answers मुझे मिल रहे थे, and I'm sure, you have been attending these sessions, so you'd be at a much better level right now. Okay, logical thinking is the bread and butter of an engineer. ठीक है? तो we have been having a lot of practice on that front. ठीक है, आगे और भी रहेगा, और भी बहुत सारे सेशंस हैं. तो मैंने सोचा बहुत दिनों से आपका क्वांट बहुत सारा हो गया है, रीजनिंग यू सी वी हैड स्टार्टेड विद कोडिंग डिकोडिंग रैंकिंग अल्फाबेट सीरीज, ठीक है. उसके बाद आई थिंक यू वेंट थ्रू क्लासिफिकेशन पजल्स एंड ब्लड रिलेशंस, ओके, सीटिंग अरेंजमेंट्स. उसके बाद और रीजनिंग नहीं हुआ है. देयर आर मेनी अदर चैप्टर्स ऑफ रीजनिंग व्हिच आर लेफ्ट आउट. कैलेंडर्स भी बहुत लोग रीजनिंग के चैप्टर ही मानते हैं, ठीक है, मैथमेटिकल रीजनिंग. लेकिन और भी कुछ रीजनिंग सिग्निफिकेंट एरियाज बचे हुए हैं, ठीक है. तो आई थॉट लेट मी टेक यू थ्रू दोज सेशंस. तो आई एम प्लानिंग टू स्टार्ट अ न्यू ब्लॉक, ओके, एंड दीज क्वेश्चंस आर आल्सो वेरी कॉमन इन एनी एप्टीट्यूड टेस्ट यू विल फेस. सो आई एम स्टार्टिंग विद डिडक्टिव लॉजिक एंड सिलोजिज्म. ओके, डिडक्टिव लॉजिक एंड सिलोजिज्म पे आई एम स्टार्टिंग टुडे. इट्स अ वेरी सिग्निफिकेंट एरिया. आप कोई भी एप्टीट्यूड टेस्ट में बैठोगे, मोस्ट लाइकली देयर विल बी क्वेश्चंस ऑन सिलोजिज्म, ठीक है. बट टू एक्सप्लेन सिलोजिज्म आई विल बी यूजिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ लॉजिकल वेन डायग्राम्स, ठीक है. तो आई एम स्टार्टिंग टुडे विद द बेसिक्स ऑफ सेट थियरी एंड वेन डायग्राम्स. All right, and certain things will be very common, क्योंकि logical Venn diagrams are different, mathematical Venn diagrams are different. Mathematical Venn diagrams is also a significant area. तो set में ही दोनों चीजों का basic है. So let us go through those concepts. I will be sharing screen, so I'll just take a minute. ओके, तो आज शुरू करते हैं सिलोजिज्म एंड डिडक्टिव लॉजिक, ठीक है. और जैसे कि मैंने बताया सिलोजिज्म क्या है, मैं आज को वो नहीं बताने वाला हूँ, ठीक है. बट आई विल गिव यू स्ट्रॉन्ग बेस टुडे टू अंडरस्टैंड सिलोजिज्म थॉरली.
Yes, I am back and will be having a lot of interaction henceforth. ठीक है, तो this month and the coming few months, okay, I definitely hope to take at least two of the four sessions. Okay, one of you is asking how to use RS Agrawal most effectively. वो भी मैं बताऊंगा. I'm doing great. I have been doing great under the circumstances. Thank you. चलो तो सिलोजिज्म आज शुरू करते हैं. ठीक है, सिलोजिज्म से पहले द फर्स्ट थिंग आई वुड लाइक यू टू नो इज सेट थियरी. ओके, तो यू आर ऑल इंजीनियर्स. आई एक्सपेक्ट कि यू वुड बी गुड विथ द बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ सेट थियरी. ऑलराइट, तो there are some basic things which one needs to know, and to वो पहले quickly recap कर लेते हैं. ठीक है, now what is the meaning of a set? A set is a collection of well-defined and distinct objects, right? And those objects are called the elements of the set. जैसे I can define a set like this. Suppose I tell you that there is a set A and it is basically this set के जो elements हैं उनको braces या curly brackets में रखते हैं with a comma in between. So suppose I tell you a set which has these elements. Okay, so this is a set, all right, and each of these things are called A, B, 1, 2, 100, Rao. These are the elements of the set. Okay, now if A is an element of set A, how do we write? We say the small letter A, alphabet A, belongs to set A. Okay, सेट्स आर रिप्रेजेंटेड बाई कैपिटल लेटर्स. ठीक है, तो सिमिलरली वन इज ऑल्सो एन एलिमेंट ऑफ सेट ए. आई एम श्योर यू आर कंफर्टेबल विथ दीज सिंबल्स. ठीक है, यू आर ऑल इंजीनियर्स. आजकल तो थोड़े नॉन इंजीनियर्स को पढ़ा रहा हूँ, वो ये सब देख के डर जाते हैं कि कुछ कॉम्प्लिकेटेड चीज है. ठीक है, सो आई नो दैट इज अ प्रिविलेज आई एम हैविंग विथ यू हियर. So let us quickly go through this basic terminology around sets. ठीक है, there are two ways to represent a set. One is called the tabular method, one is called the set builder method. What is the tabular method? Tabular method, ये जो method में ये set को लिखा है मैंने, that is the tabular method. Okay, tabular method यानी we are listing each and every element like this, within curly brackets or braces with comma in between. ठीक है, जैसे सपोज आई टेल यू देर इज अ सेट बी विच कंटेन्स दीज एलिमेंट्स. दिस इज द टेबुलर मेथड ऑफ रिप्रेजेंटिंग द सेट. नाउ व्हाट वुड बी द सेट बिल्डर मेथड ऑफ रिप्रेजेंटिंग द सेट? सेट बिल्डर मेथड यानी यू थिंक ऑफ ए रूल. That rule is going to define the elements of the set, right? तो सारे elements को एक एक करके नहीं लिखेंगे, कुछ rules सोचेंगे, जो rules से यही elements defined हो जाएंगे. So, somebody if chooses to write, the elements X or represent set B like this, it is collection of all elements X such that
अब ये जो एलिमेंट्स है 4, 5, 6, 7, 8 ये सब क्या है? थैंक यू अभिजीत. ओके, आई एम ऑल्सो हैप्पी टू बी बैक. आई एम रियली ट्रूली ऑनेस्टली हैप्पी टू बी बैक. ओके, एंड लेट मी टेल यू, आई मीन इट्स काइंड ऑफ अ पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट आई एम टेकिंग केयर ऑफ योर प्री प्लेसमेंट ट्रेनिंग. ओके, योर I mean, it's my responsibility, you can say. Okay, you doing well in campus placements, and I'm happy to have that responsibility, and I have got very good results with your seniors, your super seniors. All right, and let me tell you, your recruiter from Infosys. Okay. He is my junior in MBA. ठीक है, he is 15 years my junior. Okay, so he also knows that I am taking care of ITR. ठीक है, so he also has great expectations from ITR students always. Okay, so you see, if we write this way, no, x such that ये 4, 5, 6, 7, 8 जो है ये क्या है? ये सारे natural numbers है. So we can define a rule so that x belongs to n and 4 is less than equal to x is less than equal to 8. ठीक है, तो अगर ऐसे लिखा तो दिस रिप्रेजेंटेशन इज व्हाट इज द टेबुलर मेथड ऑफ रिप्रेजेंटिंग ए सेट. दिस इज वॉट इज द सेट बिल्डर मेथड ऑफ रिप्रेजेंटिंग ए सेट. ऑफकोर्स आई मीन यू हैव लॉट्स ऑफ एग्जाम्पल्स, जैसे द सेट ऑफ रैशनल नंबर्स. रैशनल नंबर्स तो इनफाइनाइट रैशनल नंबर्स, उनको कैसे लिखते हैं? पी बाई क्यू, पी क्यू बोथ आर इंटीजर्स, क्यू नॉट इक्वल टू जीरो, राइट? So that is also a set builder method of representing that set. Okay, now let us discuss some other basic things. Okay, इसको मिटाना नहीं चाहिए था. Cardinality of a set. What is cardinality of a set? Sorry. Cardinality of a set means number of elements in the set. Okay, so suppose I tell you this is a set what is the cardinality of this set? Cardinality is represented like this, which means number of elements in the set. It is how much for set A? Please type the answer in the chat box. This is too easy. Yes. All of you have given the correct answer. That is 6. एक ही wrong answer आया 7. I do not know. कुछ counting में mistake हो गया होगा. There are 6 elements. 1, 2, 3, 4. This is the 5th element. This is the 6th element. Okay. These are the 6 elements. Okay. All right then. I am giving you some more sets, and you tell me what will be the cardinality. Tell me what is the cardinality of set B now? Many of you are writing 8. No, you should have expected ke same question mein fir se kyun dunga. Yahan pe definitely kuch tricky hoga. Theek hai? You see, a set is a collection of
वेल डिफाइंड एंड डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, एक ही एलिमेंट को बार बार लिखने से वो नया एलिमेंट नहीं होता है। तो यहाँ पे आप देख लो कितने एलिमेंट्स थे, वन एलिमेंट, सेकंड एलिमेंट, थर्ड एलिमेंट, फोर्थ एलिमेंट, इस बी फिर से लिख दिया, दिस वॉज अननेसेसरी, ठीक है। एक एलिमेंट को दोबारा लिखने से इट विल नॉट बी काउंटेड एज ए सेकेंड एलिमेंट, ओके, ये भी दोबारा लिख दिया, ये भी दोबारा लिख दिया, ये नए एलिमेंट्स नहीं है, ठीक है। सी इज अ न्यू एलिमेंट, सो कार्डिनलिटी ऑफ सेट बी इज हाउ मच, इट इज 5। ओके, लेट अस हैव वन मोर एग्जांपल। सपोज आई डिफाइन अनदर सेट सी एज दिस, can you tell me what is the cardinality of set C? Yes, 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 very nice, mostly I am getting the correct answers. कार्डिनलिटी ऑफ सेट सी इज 4, ओके। आप देखो चार ही एलिमेंट है, दिस इज वन एलिमेंट बिकॉज एलिमेंट्स आर रिटन विद अ कॉमा इन बिटवीन। सेकंड एलिमेंट है ये, जो ये सेट इज द थर्ड एलिमेंट, वन सेट कैन बी एन एलिमेंट ऑफ अनदर सेट, ऑलराइट। सो दिस सेट व्हिच कंटेन्स टू एलिमेंट्स ए बी is an element of set C, so this is one element of set C. Similarly, this is another set, okay, yahan pe mujhe aur ek brace lagana chahiye tha, okay, so this is another element of set C. So set C has these 4 elements, जिसमें से 2 sets हैं with several elements, ठीक है। तो I hope you are clear on these points now. Simple चीजें हैं, I'm sure you are all very good with Venn diagram set theory, basic concepts. और I tell you from my student life, this was one such concept जिसमें मैंने देखा कि इफ यू आर थॉरो विद द कॉन्सेप्ट, कभी भी कोई भी क्वेश्चन सामने आए ना 100% स्कोर मिलेगा। मतलब ऐसा क्वेश्चन आ ही नहीं सकता जो कि बने ना। दैट इज वन थिंग आई ऑलवेज रिमेंबर विद सेट थियरी एज अ स्टूडेंट। अभी देखो देर आर सम मोर कॉन्सेप्ट्स, फाइनाइट सेट्स। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अ फाइनाइट सेट? फाइनाइट सेट मीन्स अ सेट विथ लिमिटेड और फिक्स्ड नंबर ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है, हुज कार्डिनलिटी इज a finite number, all right. There could be infinite sets also, set which has infinite number of elements. We already know many sets which have infinite number of elements, isn't it? Can you give me some examples, infinite sets? Bilkul. The set of natural numbers, the set of integers, the set of rational numbers, the set of irrational numbers, the set of real numbers, ये सब infinite sets हैं। जैसे set of natural numbers हम कैसे लिखते हैं? We write like this. This is an infinite. Rahul. There is no set of prime numbers in number systems, ठीक है, but you can create a new set P. P is the set of prime numbers, okay? आप कर सकते हो।
the set of integers represented by z or I. We write it like this. So these are some infinite sets that we, yes, set of points in a line that will be infinite. ठीक है. So there could be finite sets, there could also be infinite sets. There could be empty, null or void sets. ठीक है. What is the meaning of that? What is the meaning of a null set or a void set? Yes, Ananya, that is the representation. Null set or void set or empty set is a set which has no element. A set with whose cardinality is zero, set with zero element. Jaise, suppose I tell you X is a set Suppose I tell you X is a set of all elements X such that एक्स नेचुरल नंबर है, सेवन से टेन के बीच में है और प्राइम नंबर है. टेल मी व्हाट विल बी द एलिमेंट्स ऑफ सेट एक्स. कैन यू थिंक ऑफ अ प्राइम नंबर? नो नो, आई मेड अ मिस्टेक. सेवन सेवन तो हो जाएगा ना, यहाँ पे सेवन आ जाएगा. मैंने ये लिख दिया. ठीक है. नाउ ये आशुतोष, प्रीवियस क्वेश्चन मैंने जो लिखा था, जो आपने लिखा वो सही था. ठीक है. तो कोई भी एलिमेंट नहीं है, बिकॉज सेवन और टेन के बीच में नेचुरल नंबर्स तो एट नाइन टेन है, उनमें से कोई भी प्राइम नंबर नहीं है. सो देयर इज नो एलिमेंट, विल राइट इट लाइक दिस. ठीक है. So a null set is represented by this symbol or this symbol. This means set with zero number of elements. Sets could also be singleton sets. Okay, what is the meaning of a singleton set? Singleton set ka kya matlab hota hai? Bilkul sahi Aman, Asutosh, Suruchi, that is the correct answer. Singleton sets are sets with only one element, exactly one element. All right, cardinality of the set is one. ठीक है. So suppose I tell you there is a set P which contains all elements x such that x belongs to n. And x is a prime number. So tell me, if we write the elements of P, set P, in the tabular method, what will be the element? There will be only one element because there is only one prime number between 45 and 50. Very good, all of you. Okay. You know them well now. That is 47.
Okay, so P is a set which is having only one element, that is 47. So P will be a singleton set, set with exactly one element. All right, okay. So now that you are comfortable with all these terms, let us move forward. Let us move forward and discuss some other basic terms around sets. Okay. राहुल ये आप मुझे चेक कर रहे हो. X is equal to, राहुल इज आस्किंग दिस इज अ नल सेट और अ सिंगलटन सेट. चलो आपके फ्रेंड का क्वेश्चन है, आप ही बता दो. ये जो सेट हुआ ये नल सेट होगा या सिंगलटन सेट होगा? राहुल देखो, नल सेट इज रिप्रेजेंटेड बाय दिस, जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं है. ये जो सेट है ना, यहाँ पे एक एलिमेंट है, दैट एलिमेंट इज जीरो. ठीक है, सो दिस इज अ सिंगलटन सेट. ओके राहुल, दिस इज नॉट अ नल सेट, दिस इज अ सेट हैविंग एग्जैक्टली वन एलिमेंट एंड दैट एलिमेंट इज जीरो. Coincidentally, ठीक है. Okay, so let us discuss some more terms around sets. Equal sets. Okay, what is the meaning of equal sets? Two sets will be called equal sets when they have the same number of elements and also same elements. Number of elements तो same होगा और same ही elements होंगे, ठीक है. Suppose I take set A and suppose I take B as another set, which is collection of all elements X such that tell me what is set A, what is set B, they are the same, right? Set B will also be A E I O U in small letters. ठीक है, so they are equal sets. We can say set A is equal to set B. और एक example दे रहा हूं. Suppose I tell you set C is this. And set D is equal to this. यहां पर भी you can see set C is equal to set D because they are having the same number of elements and also the same elements. ठीक है, तो ये तो easy concept ही था equal sets वाला. ठीक है, नाउ लेट अस डिस्कस सम अदर टर्म्स. व्हाट आर जॉइंट ओवरलैपिंग और इंटरसेक्टिंग सेट्स? अमन ऑर्डरिंग डजंट मैटर, वही तो एग्जांपल था सी एंड डी जो सेट का एग्जांपल दिया. वैसे सेट के एलिमेंट्स को आप कोई भी सीक्वेंस में लिखो, इट डजंट मैटर. यस इप्सिता,
क्योंकि एलिमेंट्स को बार बार लिखने से वो नया नया एलिमेंट काउंट नहीं होगा, ठीक है। तो आपने जो दो लिखा सेट्स, दे आर डेफिनेटली इक्वल सेट्स। नाउ व्हाट आर जॉइंट और ओवरलैपिंग और इंटरसेक्टिंग सेट्स? इफ टू सेट्स हैव एटलीस्ट वन एलिमेंट इन कॉमन, देन दे विल बी कॉल्ड जॉइंट सेट्स, ओवरलैपिंग सेट्स और इंटरसेक्टिंग सेट्स, ठीक है। जैसे सपोज आई टेल यू ए इज अ सेट विच इज हैविंग दीज एलिमेंट्स, okay, suppose I take another set B which is having these elements, now A and B are joint sets, overlapping sets or intersecting sets? The answer is yes. ठीक है, बिकॉज यू कैन सी सम एलिमेंट्स आर कॉमन टू बोथ द सेट्स, ओके। जैसे सी इज एन एलिमेंट ऑफ सेट ए, सी इज ऑल्सो एन एलिमेंट ऑफ सेट बी, ओके। एंड देर इज वन मोर एलिमेंट ऑल्सो, टू इज एन एलिमेंट ऑफ सेट ए, टू इज ऑल्सो एन एलिमेंट ऑफ सेट बी, ठीक है। तो अगर एक भी एलिमेंट कॉमन निकल आया ना दो सेट में, दे विल बी कॉल्ड जॉइंट, ओवरलैपिंग और इंटरसेक्टिंग सेट्स, ओके। नाउ व्हाट आर डिसजॉइंट सेट्स? डिसजॉइंट सेट्स आर टू सेट्स विच हैव नो कॉमन एलिमेंट, ओके। जैसे सपोज आई टेल यू Set A has these elements and set B has these elements. So, are they joint sets? No, there is no element which is common. So, A and B are disjoint sets. All right. Of course, I expect you to know these things, but I'm doing a quick recap so that I'm making sure ki sab kuch yaad aa jaye. Now, let us talk about subsets. What is a subset of another set? Yes. You see, A will be a subset of B if X belongs to A implies X belongs to B. ठीक है, if any element of set A is also an element of set B, then A is called a subset of set B and B will be called a superset of set A. ठीक है, दो एग्जाम्पल दे रहा हूं। सपोज सेट ए आई डिफाइंड एज सेट बी आई डिफाइन एज इज Set A a subset of set B? There it is, because every element of set A is also an element of set B. All right. One is an element of set A, it is also an element of set B. Two is an element of set B. Set A, it is also an element of set B. Small A here, small A here, small B here, small B is also here. So we
see that each and every element of set A is also an element of set B. So A is a subset of B, and B is a subset of B is a superset of A. Okay. Now there is a small tricky concept, proper subset. Okay. What is the meaning of proper subset? Yes, Ipsita has given the correct answer. So Ipsita is saying A is a proper subset of B if at least one element of B is not present in A. Anup, all the elements of A belong to set B, so subset ho gaya. Proper subset ka kya matlab hai? Theek hai? I'm giving you another example aur ye point clarify kar leta hu. Theek hai? Suppose I tell you there is a set C which has these elements. And there is a set D which has these elements. Is set C a subset of set D? अब देखो सबसेट का सिंबल ये है, प्रॉपर सबसेट का सिंबल बस ये है. Set C is a subset of set B because each element of set C is also an element of set D. But is C a proper subset of D? The answer is no. Yes, any set is a subset of itself, but a set is not a proper subset of itself. Okay, like Ipsita said, if A is a proper subset of B, then each element of A has to be an element of set B. Okay, and there must be some additional elements in B which are not elements of set A. सेट बी में कम से कम एक एलिमेंट तो होना चाहिए जो ए का एलिमेंट नहीं है, तब जाके एक प्रॉपर सबसेट होगा सेट बी का. ऑलराइट, तो यहां पे आप देखो दो एग्जांपल्स दिए हैं, इसी में फिर से मैं क्लैरिफाई कर देता हूं. ए इज अ सबसेट ऑफ बी, यस. ए इज अ प्रॉपर सबसेट ऑफ बी, that answer is also yes, because set B has these elements 3 C jo ki A ke elements nahi the, to A is a proper subset of B. Yahan pe aap dekho C is a proper subset of D, yes, but C is a subset of D, yes, but C is a proper subset of D, answer is no. Kyunki set D mein koi bhi element ek aisa nahi hai jo C ka element nahi hai. Alright. तो आप देखो सबसेट का ये जो सिंबल है ना, ये इक्वल टू के लिए है, तो इक्वल होने से भी सबसेट होगा. प्रॉपर सबसेट में आप देखो इक्वल नहीं है, इक्वल सेट होने से सबसेट तो होगा लेकिन प्रॉपर सबसेट नहीं हो सकता. ओके, गॉट दैट पॉइंट क्लियर? ठीक है, लेट अस go for the next term, that is universal set. Universal set का मतलब क्या है?
in a particular context, let me tell you, universal set will be a set which is a superset of all the sets that are being discussed. ठीक है, जितने भी sets question में है या फिर discussion में है, सब सारे sets का superset अगर कोई set होगा, that can be treated as an a as a universal set. Example दे रहा हूँ. Suppose I define one set A as this. There is another set B, which let us define like this. अभी यूनिवर्सल सेट क्या होगा? यूनिवर्सल सेट वो सेट होगा जो ए का भी सुपरसेट होगा, बी का भी सुपरसेट होगा. ठीक है, एंड यूनिवर्सल सेट इज रिप्रेजेंटेड बाय कैपिटल ई. ओके, नाउ सपोज आई थिंक ऑफ ए सेट लाइक दिस. E is a universal set because, as you can see, all the elements of A are there in the universal set. All the elements of B are also there in the universal set. Okay, they are also in the universal set. All right. Now, what is the complement of a set? Complement of a set is a set which will have only those elements which are elements of the universal set, but not elements of the set which is in question. So suppose we want to define A complement. A complement will have which, that is the correct answer, that will be collection of all elements X such that X belongs to E. And X should not belong to Sadik. E को रखना जरूरी नहीं था, लेकिन I mean it is basically a superset. तो E होने से भी कुछ problem नहीं है. गिवन सेट्स के सारे एलिमेंट्स तो होंगे, एक्स्ट्रा एलिमेंट्स भी हो सकते हैं यूनिवर्सल सेट में, कोई प्रॉब्लम नहीं है. आप ई को काट लोगे ना, तब भी जो सेट बनेगा वो भी यूनिवर्सल सेट हो सकता है. ओके, सो टेल मी हियर, इफ वी वांट टू डिसाइड the complement of set B, can you tell me B complement will have which elements? B कॉम्प्लीमेंट में वो एलिमेंट्स रहेंगे जो यूनिवर्सल सेट के तो एलिमेंट्स हैं, लेकिन सेट B के एलिमेंट्स नहीं है. आप देखो सेट B में 1, 3 है नंबर्स, तो वो नहीं रह सकते B कॉम्प्लीमेंट में. तो कौन कौन से नंबर्स रहेंगे? 2, 4 रहेंगे. सिमिलरली सेट B में लेटर्स कौन कौन से हैं? B, D, F. तो यूनिवर्सल सेट के जो लेटर्स हैं ए बी सी डी ई एफ, उनमें से बी डी एफ नहीं रहेंगे, बाकी रहेंगे तो ए सी ई रहेंगे. Got it now? And always what is going to happen? Cardinality of set B plus cardinality of B complement should be equal to what? Should be cardinality of the universal set.
isn't it? आप देखो यहां पे कितने एलिमेंट्स हैं, 10 एलिमेंट्स हैं, ठीक है, यहां पे 5 एलिमेंट्स हैं, तो बी कॉम्प्लीमेंट में भी 5 एलिमेंट्स होंगे, बाकी 5 एलिमेंट्स, जैसे कार्डिनलिटी ऑफ सेट ए इज 4, सो टेल मी व्हाट विल बी द कार्डिनलिटी ऑफ द सेट ए कॉम्प्लीमेंट और ए डैश, That will be 6. Okay. Now, let me tell you, it is going to get interesting because we are going to get into the concept of Venn diagram soon. Okay, ये set E को भी erase कर देता हूँ. Let us talk about this significant concept, the concept of union and intersection. ठीक है? Now, what is that concept? If A is a set and B is a set, A union B is also going to be a set, which will contain which elements? It will be collection of all elements X such that X belongs to A or X belongs to B. So A union B ke elements kaun kaun se honge? आशुतोष आपने ए को मिस कर दिया, स्मॉल ए को, सो कैन यू टेल मी ये जो ए बी का एग्जाम्पल दिया है उसमें कौन कौन से एलिमेंट्स होंगे और कितने एलिमेंट्स होंगे? आप देखो ए के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो ए यूनियन बी में रहेंगे, बी के जितने एलिमेंट्स हैं वो भी रहेंगे, ऑलराइट, और जो दोनों के एलिमेंट्स है वो भी रहेंगे, बिल्कुल सही. तो नंबर्स कौन कौन से हैं? ए में 1, 2 है, बी में 1 तो ऑलरेडी हम ले चुके हैं, 3 इज अ न्यू एलिमेंट, तो 3 नंबर्स रहेंगे 1, 2, 3. लेटर्स कौन कौन से रहेंगे? जो ए में है वो सारे आएंगे, जो बी में है वो भी आएंगे, जो दोनों में है वो भी आएंगे. So that will be A, B, D, F. All right. Similarly, A intersection B का मतलब क्या होगा? A intersection B will also be a set which will contain all the common elements of set A and set B. So it will have all elements X such that X belongs to A and X belongs to B. जो A का भी एलिमेंट होगा एंड B का भी एलिमेंट होगा. So यहां पर what will be A intersection B? Common elements क्या क्या है? You can see. One is an element of A, one is also an element of B. और क्या है? This B. और कुछ नहीं है. So A intersection B will have, is a set which will have these two elements, one and B. All right. Yes, most of you have given the correct answers. तो ये थे जो बेसिक टर्म्स अराउंड सेट थियरी. आई होप यू रिमेम्बर नाउ. ब्रश अप कर दिया मैंने. नाउ लेट अस गेट इनटू द एरिया व्हिच विल बी सिग्निफिकेंट गोइंग फॉरवर्ड. पहले तो आप देख लो
डिसजॉइंट सेट्स कब होंगे? व्हेन ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू नल सेट, देन टू सेट्स आर डिसजॉइंट सेट्स. कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है, एक भी कॉमन एलिमेंट होगा ना. इफ ए इंटरसेक्शन बी इज नॉट इक्वल टू द फाई सेट, देन दे विल बी जॉइंट सेट्स, ओवरलैपिंग सेट्स और इंटरसेक्टिंग सेट्स. ओके, नाउ वॉट इज द वेन डायग्राम वे ऑफ रिप्रेजेंटिंग सेट्स? The Venn diagram way of representing sets is this: any set is represented as an enclosed 2D figure. ठीक है, सर्कल ले सकते हैं, स्क्वायर ले सकते हैं, ट्रायंगल ले सकते हैं, रेक्टेंगल ले सकते हैं, और भी कोई enclosed geometric figure ले सकते हैं. Normally we use circles. All right. तो जैसे suppose I give you an example, ये example भी ले सकते थे. Suppose set A contains these elements. And set B contains these elements, let's say. Okay. Now, if we want to represent these two sets, कैसे होगा? Suppose this is set A. तो set A के जितने भी elements हैं ना, वो ये circle के अंदर रहेंगे. अब set B के लिए और एक circle होगा. अब दोनों circle का circles का positioning कैसे होगा? Will B be a completely different circle? The answer is no, because सेट बी के लिए जो सर्कल लेंगे, सेट बी के सारे एलिमेंट्स उसमें रहने वाले हैं. एंड वी हैव ऑलरेडी सीन कि टू एक कॉमन एलिमेंट है दोनों में, बी भी कॉमन एलिमेंट है. तो ये तो दोनों सेट्स के ओवरलैपिंग या इंटरसेक्शन एरिया में रहेगा. नाउ आर यू एबल टू सी व्हाई दे आर कॉल्ड ओवरलैपिंग सेट्स और इंटरसेक्टिंग सेट्स? सपोज ये बी वाला सर्कल है, तो बी के सारे एलिमेंट्स इसमें रहेंगे. ये जो कॉमन एरिया है, यहाँ पे कौन कौन रहेंगे? यहाँ पर रहेंगे जो कॉमन एलिमेंट्स है, दैट इज टू एंड बी. ओके, तो बाकी एलिमेंट्स यहाँ पे कौन रहेंगे? वन ए इधर रहेंगे, और यहाँ के जो बाकी एलिमेंट्स है बी के, फोर डी एफ, वो यहां पे रहेंगे. ऑल राइट, ओके. लेट अस सी सम अदर कॉमन नोटेशंस. So if this is set A, and this is set B, which area is going to represent A union B? It will be the entire area. Right? Okay. Now, if this is set A and this is set B, which area would represent A intersection B?
this area is A intersection B. Okay. B, suppose A is a proper subset of B. ठीक है, A is a proper subset of B, कैसे हो सकता है? That means all the elements of A are elements of set B. Okay. All the elements of A are elements of set B, and these are the elements which are elements of set B but not elements of set A. Okay. Now, what is going to be, a complement of a set? उसका भी देख लेते हैं. Suppose this is set A. And let's say this is the universal set, set E. So A complement will be which area? It is all the area which is part of E but not part of A. This area will represent, ठीक है, ओके. नाउ यू सी, यहां से ये बेसिक्स हैं बोथ लॉजिकल वेन डायग्राम्स के एंड मैथमेटिकल वेन डायग्राम्स के लिए. ठीक है, टुडे आई एम टेकिंग यू टू लॉजिकल वेन डायग्राम. सिलोजिज्म खत्म होने के बाद मैथमेटिकल वेन डायग्राम्स भी करेंगे. उनका बेसिक्स है ये सब चीजें, जो कि मैं एक्सपेक्ट करता हूँ आपको पता था. अगर किसी को दिमाग में याद नहीं था तो आई होप मैंने इसको अच्छे से रिफ्रेश रिवाइज करवा दिया है. ठीक है, आर यू फीलिंग कंफर्टेबल अराउंड सेट्स अगेन? आई एम श्योर मेनी ऑफ यू वेर ऑलवेज कंफर्टेबल अराउंड सेट्स. ठीक है, ऑलराइट. तो now before I take you to syllogism, because I'll be using the concept of logical Venn diagrams to explain that concept, I tell you different things around us, common things. ठीक है, there are many sets around us, उनको हम represent करते हैं, कर सकते हैं logical Venn diagrams में. ठीक है, जैसे suppose we want to express these groups or sets in logical Venn diagrams. Let us say there are these groups or sets: Bengalis, Indians, Pakistanis, and Asians. How to represent these different groups? Kaise hoga? You can imagine this: all Bengalis are Indians. The set of Indians is a superset of the set of Bengalis. Theek hai? And what will be the relationship with Pakistanis? Indians and Pakistanis, they will be disjoint sets, they will be different. So this will be the set of Pakistanis, but all of them are going to be Asians. This is the set of Asians. Okay,
देखो यहाँ पर वो बंगालीज रहेंगे जो यहाँ पर वो लोग रहेंगे जो बंगालीज नहीं है लेकिन इंडियंस है, यहाँ पर वो लोग रहेंगे जो एशियंस हैं लेकिन ना वो इंडियंस है ना वो पाकिस्तानीज है। ठीक है, गेटिंग एन आइडिया ऑफ लॉजिकल वेन डायग्राम्स। और एक एग्जांपल ले लेते हैं, सपोज वी वांट टू रिप्रेजेंट दीज थ्री ग्रुप्स ऑफ पीपल, लेट्स से सिंगर्स, म्यूजिक डायरेक्टर्स एंड आर्टिस्ट, तो इनको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? यस, अभी मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दूंगा जो आप आराम से आंसर कर सकते हो। आई हैव डन द हार्ड वर्क फॉर दैट, डायग्राम्स बना दिया है मैंने, आपको चूज करना पड़ेगा बस। ठीक है, तो क्या रिलेशनशिप होगा? आप देखो, सिंगर्स म्यूजिक डायरेक्टर्स ये डिसजॉइंट सेट्स होंगे कि जॉइंट सेट्स होंगे? कोई किसी का सबसेट सुपर सेट होगा क्या? देखो, देर आर सम सिंगर्स हु आर ओनली सिंगर्स नॉट म्यूजिक डायरेक्टर्स, देर आर सिंगर्स हु आर ऑल्सो म्यूजिक डायरेक्टर्स। हिमेश रेशमिया मे बी बैड एग्जाम्पल, ओके, बट वो सिंगर भी है म्यूजिक डायरेक्टर भी है, राइट? और ऐसे बहुत लोग हैं। सो लेट्स से दिस इज द सेट ऑफ ऑल सिंगर्स, दिस इज द सेट ऑफ म्यूजिक डायरेक्टर्स, यहाँ पर वो लोग रहेंगे जो सिंगर्स भी हैं म्यूजिक डायरेक्टर्स भी हैं। ठीक है, राकेश हिमेश रेशमिया इज ऑल्सो एन एक्टर, बट वो अभी एक्टर्स को मैंने सेट में नहीं लिया है। ठीक है, यहाँ पर वो सिंगर्स रहेंगे जो म्यूजिक डायरेक्टर्स नहीं है, बस सिंगर्स हैं। यहाँ पर वो म्यूजिक डायरेक्टर्स रहेंगे जो सिंगर्स नहीं है, बस म्यूजिक डायरेक्टर्स हैं, बट ऑल ऑफ देम आर आर्टिस्ट्स, एंड यहाँ पर वो आर्टिस्ट्स रहेंगे जो ना सिंगर है ना म्यूजिक डायरेक्टर है। गेटिंग एन आइडिया ऑल ऑफ यू? वेन डायग्राम रिप्रेजेंटेशन ऑफ डिफरेंट सेट्स ऑफ ग्रुप्स। ठीक है, तो व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू गिव यू क्वेश्चंस नाउ। ठीक है, आपको डिसाइड करना है कौन सा सिचुएशन कैसा है। ठीक है, टेल मी यहां पे विच ऑप्शन विल बी द करेक्ट आंसर। ओके, दैट शुड हैव बीन इजी। डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, लॉयर्स, ओके, ज्यादा नहीं सोचना है। नॉर्मली आजकल तो सोसाइटी भी थोड़ा सा चेंज हो गया, मैं देखता हूँ डॉक्टर्स भी, एक्चुअली मुझे सुनने में आया कि कोई डॉक्टर वो यूएसए में फिर इंजीनियरिंग में आ गया वो, बट वैसे नॉर्मली नहीं सोचेंगे। ठीक है, नॉर्मली क्या रिलेशनशिप होने वाला है तीनों में? डॉक्टर्स आर ए डिफरेंट ग्रुप ऑफ पीपल, इंजीनियर्स आर ए डिफरेंट ग्रुप ऑफ पीपल एंड लॉयर्स आर ए डिफरेंट ग्रुप ऑफ पीपल, दे आर ऑल डिसजॉइंट सेट्स। ठीक है, यू कैन नॉट फाइंड समवन हु इज बोथ अ डॉक्टर एंड एन इंजीनियर, और समबडी हु इज अ डॉक्टर एंड अ लॉयर ऑल्सो। ठीक है, इवन दो आई एम सेइंग प्रैक्टिकली आज के डेट में हो भी सकता है, बट एक्सेप्शंस नहीं लेंगे।
रिलेटेड तो है, कैसे रिलेटेड है, ठीक है, वही एक दूसरे के आसपास है लेकिन टच नहीं कर सकते, ठीक है, वैसे रिलेटेड है शादी। ओके, लेट अस गो फॉर अनदर सिचुएशन, दिस शुड हैव बीन इजी, दिस शुड बी इजी, बंगालीज, इंडियंस, एशियंस, क्या होगा आंसर? ऑफ कोर्स मोस्ट ऑफ यू आर आंसरिंग करेक्टली, और ये तो कर ही दिया था थोड़ी देर पहले। दिस इज द सेट ऑफ बंगालीज, दिस इज द सेट ऑफ इंडियंस एंड दिस इज द सेट ऑफ एशियंस, ऑलराइट, ठीक है, दैट वाज इजी, लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट वन। टेबल्स, चेयर्स एंड फर्नीचर्स, मोस्ट ऑफ यू हैव आंसर्ड करेक्टली। दो तीन आपके फ्रेंड्स हैं जिन्होंने सी ऑप्शन सजेस्ट किया। आप देखो कोई भी दो सेट को लो एंड थिंक व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन, व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन टेबल्स एंड चेयर्स। टेबल्स एंड चेयर्स में कुछ भी कॉमन है क्या? वी कैन clearly decide things as tables or chairs, something cannot be both a table and a chair also, ठीक है, wood के हो, plastic के हो, steel के हो, tables are tables, chairs are chairs, they are very distinct things, okay, so but all tables, all chairs, they are furnitures, right? So, let's say this is the set of table, this is the set of chairs, ये disjoint sets है, but all are furnitures, तो option A was the correct answer, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, let us go for the next situation. बहुत लोग करेक्ट आंसर दे रहे हैं लेकिन कुछ लोग रॉन्ग आंसर भी दे रहे हैं, और खास करके ये क्वेश्चन में तो एबीसीडी सब टाइप का आंसर आ गया, बट मोस्ट ऑफ यू हैव गिवन करेक्ट आंसर्स, ओके, मेल्स, फादर्स, ब्रदर्स, क्या रिलेशनशिप होगा? आप सोचो, चाहे फादर हो चाहे ब्रदर हो, पहले तो मेल बनना पड़ेगा ना, ऑल फादर्स आर मेल्स, ऑल ब्रदर्स ऑल्सो मस्ट बी मेल्स, तो फादर और ब्रदर दोनों सेट का सुपर सेट तो मेल वाला सेट होगा, ठीक है, एंड फादर्स ब्रदर्स इनमें क्या रिलेशनशिप हो सकता है? देयर बी ओवरलैपिंग और नॉट नॉन ओवरलैपिंग, समबडी, देयर कुड बी सम पीपल जो फादर्स भी हैं ब्रदर्स भी हैं, देयर देयर माइट बी सम मेल्स हु आर ओनली फादर्स बट नॉट ब्रदर्स, देयर माइट बी सम मेल्स हु आर ब्रदर्स बट नॉट फादर्स, ठीक है, so correct answer was option C,
आप देखो, लेट्स से दिस इज द सेट ऑफ फादर्स, दिस इज द सेट ऑफ ब्रदर्स, एंड दिस इज द सेट ऑफ ऑल मेल्स. ऑल फादर्स आर मेल्स, ऑल ब्रदर्स आर ऑल्सो मेल्स. देखो यहाँ पर वो लोग रहेंगे जो फादर्स भी हैं, ब्रदर्स भी हैं. यहाँ पर वो लोग रहेंगे जो सिर्फ फादर्स हैं लेकिन ब्रदर्स नहीं है. यहाँ पर वो लोग रहेंगे जो सिर्फ ब्रदर्स हैं लेकिन फादर्स नहीं है. और यहाँ पर वो लोग रहेंगे जो मेल्स तो हैं लेकिन ना वो फादर हैं ना ब्रदर हैं. क्लियर नाउ? ओके, लेट अस मूव फॉरवर्ड एंड गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. Let us go for this one. Dogs, cats, pets. क्या होगा आंसर? इतने सारे गलत आंसर्स. Oh my God. बहुत सारे रॉन्ग आंसर्स. सादिक करेक्ट आंसर, अंजलि करेक्ट आंसर, अध्याशा करेक्ट आंसर, अभी करेक्ट आंसर आना चालू किया. ए इज करेक्ट बिल्कुल नहीं है. ए इज नॉट करेक्ट. डॉग्स एंड कैट्स, पहले तो आप सोचो, दीज हैव टू बी टू डिसजॉइंट सेट्स. तो जो भी डायग्राम होगा उसमें दो डिसजॉइंट सेट्स होने चाहिए. डॉग्स अलग हैं, कैट अलग हैं, ठीक है. एंड व्हाट अबाउट पेट्स? आप देखो करेक्ट आंसर क्या था. यहाँ पे बहुत लोगों ने रॉन्ग आंसर दिया स्टार्टिंग में. तो बहुत लोगों ने हड़बड़ी में गड़बड़ी कर दिया आंसर देने के लिए, ज्यादा सोचा नहीं और ए ए ए ए मारना चालू किया, ठीक है, और गलत हो गया. देखो डॉग्स एंड कैट्स तो अलग अलग ही हैं. तो आप देखो क्या रिलेशनशिप रहने वाला है यहाँ पे. और सारे डॉग्स पेट्स हैं क्या, या सारे पेट्स डॉग्स ही होते हैं? This is the set of dogs. This is the set of cats. And this is the set of pets. Answer is option B. आप देखो फिर से, यहाँ पे वो dogs रहेंगे. Dogs और cats में कुछ भी common नहीं है. No dog is a cat. No cat is a dog. ठीक है, दिख रहा है अभी clearly? यहाँ पर वो dogs रहेंगे जो pet नहीं है. बिल्कुल. यहां पर वो डॉग्स रहेंगे जो पेट्स हैं, ठीक है. यहां सिमिलरली, यहां पर वो कैट्स रहेंगे जो पेट्स नहीं है, यहां पर वो कैट्स रहेंगे जो पेट्स हैं, और यहां पर वो पेट्स रहेंगे जो ना कैट्स हैं ना डॉग्स हैं. कैट डॉग के अलावा दूसरे पेट्स भी होते हैं ना. गॉट इट नाउ एवरीवन? सब कुछ सामने ही रहता है. और आपने बहुत जन ने ये कर दिया. डेफिनेट सारे कैट्स थोड़ी पेट है, सारे डॉग्स थोड़ी पेट डॉग्स है. स्ट्रे डॉग्स तो बहुत सारे हैं, वाइल्ड डॉग्स बहुत सारे हैं, ठीक है. ओके, लेट अस गो फॉर द नेक्स्ट वन.
again many correct answers and many wrong answers also. Many correct answers and many wrong answers also. The correct answer would be आप लोग देखो मेल्स फीमेल्स मदर्स डॉक्टर्स, ठीक है? तो क्या रिलेशनशिप है? पहले तो देखो आपको ऑलरेडी पता है ऑल मदर्स हैव टू बी फीमेल्स. एनीबडी हु इज अ मदर हैज टू बी अ फीमेल फर्स्ट, राइट? सो करेक्ट आंसर क्या है? दिस इज द सेट ऑफ मदर्स, this is the set of females, this is the set of doctors, ठीक है? And you see, यहां पर कौन रहेंगे? वो mothers जो doctors हैं, and of course females भी हैं. यहां पर वो mothers रहेंगे जो doctors नहीं हैं. यहां पर वो females रहेंगे जो ना मदर्स हैं ना डॉक्टर्स हैं. यहां पर वो फीमेल्स रहेंगे जो डॉक्टर्स तो हैं लेकिन मदर्स नहीं है, और यहां पर वो डॉक्टर्स रहेंगे जो फीमेल्स नहीं है मदर्स भी नहीं है. गॉट इट नाउ? कैसे कैसे अलग अलग एरियाज डिफाइन हो जा रहे हैं डायग्राम में. Okay, you want me to repeat? ठीक है, मैं repeat कर रहा हूं फिर से. I am repeating once again. तीन groups कौन कौन से हैं? Females, mothers, doctors. ठीक है, पहले तो आप देख लो the set of mothers has to be a subset of the set of females. Any mother has to be a female, right? All mothers are females, but all females are not mothers. Doctor could be a mother also. Doctor may not be a mother also. Doctor may not be female also. तो कौन से डायग्राम में ये सब है? इट इज दिस डायग्राम. दिस इज द सेट ऑफ ऑल मदर्स, दिस इज द सेट ऑफ ऑल फीमेल्स, एंड दिस इज द सेट ऑफ ऑल डॉक्टर्स. ठीक है, अब आप देखो देयर आर डिफरेंट एरियाज. यहां पर कौन लोग रहेंगे? जो मदर्स तो हैं, फीमेल्स भी हैं ऑफ कोर्स, लेकिन वो डॉक्टर्स नहीं है. यहां पर कौन लोग रहेंगे? जो मदर्स भी हैं, फीमेल्स भी हैं और डॉक्टर्स भी हैं. यहां पर कौन लोग रहेंगे? जो फीमेल्स हैं, डॉक्टर्स हैं लेकिन मदर्स नहीं है. यहां पर कौन लोग रहेंगे? जो फीमेल्स हैं लेकिन मदर्स नहीं है, डॉक्टर्स भी नहीं. और यहां पर कौन लोग रहेंगे? जो डॉक्टर्स हैं लेकिन फीमेल्स ही नहीं है. मेल डॉक्टर्स कहां पे रहेंगे? दिस विल बी द एरिया ना. ठीक है, आई होप दैट शुड हैव बीन क्लियर. आप थोड़ा सा देख लो ऑप्शंस हैं तो एलिमिनेशन से भी आप बाकी ऑप्शंस हटा सकते हो. ठीक है, ओके, लेट अस गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. मेल्स फादर्स चिल्ड्रन, लेट मी सी व्हाट यू आर आंसरिंग टू दिस वन.
Ananya, will it be D? बहुत लोगों ने करेक्ट आंसर दिया और बहुत लोगों ने रॉन्ग आंसर भी दिया. दिस शुड हैव बीन इजी अकॉर्डिंग टू मी. आप देखो, फर्स्ट थिंग इज मेल्स एक सेट है, फादर्स एक सेट है. ये दोनों में क्या रिलेशनशिप होने वाला है? आपको पता ही है द सेट ऑफ फादर्स हैज टू बी अ सबसेट ऑफ द सेट ऑफ मेल्स. Anybody who is a father has to be male. No. Children means, I mean, those who are at a smaller age. ठीक है. तो पहले तो हमको चाहिए one set which will be a superset of another set. ठीक है. तो ऑप्शन बी तो हो ही नहीं सकता था ना, क्योंकि ऑप्शन बी में कोई भी सेट दूसरे का सुपर सेट नहीं है. ओके, लेट मी टेल यू अतिश, डी नहीं होगा. क्यों बता दे रहा हूं? कैन समबडी बी अ चाइल्ड एंड अ फादर? इज इट पॉसिबल? कैन समबडी बी अ चाइल्ड एंड अ फादर? चिल्ड्रेन एंड फादर्स, ये तो डिसजॉइंट सेट्स होंगे ना. नो चाइल्ड कैन बी अ फादर. ठीक है. सो दिस वुड बी द आंसर. दिस इज द सेट ऑफ ऑल फादर्स. This is the set of all males, okay? And this is the set of children. All right? आप देखो, यहाँ पर वो children रहेंगे जो males हैं, यहाँ पर वो children रहेंगे जो males नहीं है, यानी females हैं. यहाँ पर वो males रहेंगे जो fathers नहीं है, ठीक है? Children भी नहीं है. यहाँ पर वो लोग रहेंगे जो फादर्स हैं बस. यहाँ पर, अच्छा ये तो बता दिया, क्योंकि ये जो है ये सेम एरिया है. ठीक है. इट गेट्स डिवाइडेड इनटू डिफरेंट काइंड्स ऑफ एरियाज. ओके, नाउ द लास्ट वन फॉर द डे. Fathers are children of grandad, that is okay, but ये वो सेंस में नहीं था. आप सोचो, if you are to create a set of children, will you put me there? I am definitely child of my parents, but will I go into the set of children right now? Okay, I hope that point is clear. यहाँ पे सन्स नहीं था. Somebody can be a father, somebody can be a son, but somebody cannot be a child and a father. Okay, here goes the last one. Tall men, black haired persons and Indians.
Give me 10 seconds. Well, many of you have given the correct answers. The answer is option. The answer is option B. Dekho, tall men, black haired persons, Indians. Yahan pe kon log rahenge? People who are tall, but not black haired, not Indians also. Yahan pe kon log rahenge? Jo tall hain, ब्लैक हेयर्ड भी है लेकिन इंडियंस नहीं है. यहाँ पे कौन लोग रहेंगे जो ब्लैक हेयर्ड तो है लेकिन ना टॉल है ना इंडियन है. यहाँ पे कौन लोग रहेंगे जो ब्लैक भी है इंडियंस भी है लेकिन टॉल नहीं है. यहाँ पर कौन लोग रहेंगे जो इंडियंस तो है लेकिन ना टॉल है ना ब्लैक हेयर्ड है. यहाँ पर रहेंगे वो लोग जो टॉल भी है इंडियंस भी है इंडियन भी हैं लेकिन ब्लैक हेयर्ड नहीं है. यहाँ पर कौन लोग रहेंगे जो टॉल भी है ब्लैक हेयर्ड भी है और इंडियन भी है. और यहाँ पर कौन रहेगा जो ना टॉल है ना ब्लैक हेयर्ड है ना इंडियन है. ठीक है. सो I hope that gives you a fair idea of Venn diagrams. Swati, why? See, Indians is a set which is represented by a circle. ठीक है. तो सारे Indians tall category में आएंगे क्या या black category में आएंगे? Yes, Kiran, I will definitely send you the syllabus for apti and reasoning. Theek hai? I will send you the syllabus in the group. All right. तो वही है ना टॉल पीपल यानी दुनिया के जितने टॉल पीपल हैं. ब्लैक हेयर्ड यानी दुनिया में जितने ब्लैक हेयर्ड लोग हैं. ठीक है. सो दिस विल बी द रिलेशनशिप. सो आई एम श्योर द नेक्स्ट सेशन व्हेन वी स्टार्ट विथ रिडक्टिव लॉजिक एंड सिलोजिज्म ओके दीज कॉन्सेप्ट्स विल डेफिनेटली हेल्प यू अंडरस्टैंड बेटर ओके एंड आई विल बी टेकिंग दैट सेशन ऑन ट्यूसडे. ऑलराइट. सो वी आर मीटिंग वेरी सून ऑन ट्यूसडे ओके. तो this Tuesday and Thursday let us plan to finish this topic syllogism and deductive logic. ठीक है. उसके बाद I will take you through mathematical Venn diagrams. Okay. Thank you everyone for being very patient and active learners. Okay. So thank you and enjoy the rest of the day. Bye bye. Have a good night.